आज की इस वीडियो में गाइस मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन में वॉल्यूम की समस्या है, यानी गाइस आवाज़ कम आ रही है, जब भी आप कॉल में बात करते होगी या फिर वीडियो देखते टाइम आवाज़ मोबाइल में कम आती है, आज मैं वो प्रॉब्लम के बारे में बात करूँगा एंड गाइस आपको मैं सिर्फ़ एक सेटिंग बताऊँगा, जिसको अगर आपने ऑन कर लिया, तो गाइस जो आपकी अभी आवाज़ आ रही है, उससे 10 गुना ज़्यादा बाद में आवाज़ आएगी। तो बस आपको करना क्या है, आपको वीडियो को लास्ट तक वॉच कर लेना है एंड अगर चैनल पहली बार आए, चैनल को आपको सब्सक्राइब कर देना है एंड वीडियो को लाइक कर देना है। देन गाइस अब मैं अपनी वीडियो करता हूँ स्टार्ट। सो गाइस सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेनी है। देन जैसे मैं यहाँ पे अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेता हूँ एंड इसके बाद गाइस क्या करना है, स्क्रॉल करना है एंड सबसे नीचे यहाँ पे आओगे, एक आपको ऑप्शन दिखाई देता है, सबके मोबाइल में देता होगा जब भी आप सेटिंग खोलते होगे, तो साउंड एंड वाइब्रेशन का। ओके, अब जैसे आप इसको ओपन कर लोगे एंड यहाँ पे एक ऑप्शन आपको फिर से दिया जाएगा वॉल्यूम का, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। देन इसके बाद गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो यहाँ पे ऐसा पेज ओपन हो जाता है, अब गाइस जो मीडिया का ऑप्शन आ रहा है आपको इसको फुल कर देना है एंड जो नोटिफिकेशन है इसको भी फुल कर देना है। ओके, देन अब गाइस आपको क्या करना है, सबसे ऊपर आपको देखोगे थ्री डॉट का आपको निशान दिखाई देगा। ओके, तो आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे मीडियम वॉल्यूम लिमिट का ऑप्शन आ रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देते हो कुछ ऐसा पेज अब ओपन हो जाता है। अभी गाइस आप अपने मोबाइल में देखोगे ये ऑन होगा, यानी गाइस बंद होगा मीडियम वॉल्यूम लिमिट। अब गाइस हमको इसको चालू करना है ताकि जो हमारी आवाज़ है, मोबाइल की आवाज़ है, वो ज़्यादा तेज़ से आए। ओके, अब मैं इसको ऑन कर देता हूँ एंड जो कस्टम वॉल्यूम लिमिट है इसको मैं फुल कर देता हूँ। इसको मैं और बढ़ा देता हूँ ताकि आवाज़ और ज़्यादा भी आए। ठीक है, सो गाइस आप जैसे अभी देख रहे हो कि मैंने अभी तक यहाँ पे फुल कर दिया एंड अब मेरी जो मोबाइल की पहले वाली आवाज़ थी, उससे 10 गुना ज़्यादा अभी आएगी। देन गाइस जो मैंने अभी आपको सेटिंग बताई है, उस सेटिंग को अगर आपने फॉलो कर लिया, सो गाइस मैं आप 100% बोल देता हूँ कि आपकी जो आवाज़ की प्रॉब्लम रहेगी वो सॉल्व हो जाएगी। सो बस गाइस वीडियो में इतने ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना है।